आज बात करते हैं कि क्या कहते हैं हमें। फाइनली गाइस आज इन्होंने बना के रखा है और आज हम लेके जाएंगे और मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बना हुआ है हमारा दलिया और ये कड़ी हमारी होंडा 70 हमने बिल्कुल दुकान के अंदर ला के खड़ी की है। गाइस हमेशा की तरह मैं अपनी सड़क पे आ चुका हूँ कच्ची वाली में, थैला रखा हुआ है और मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारी सड़क जो काफ़ी ज़्यादा खुश्क हो चुकी है। ये देखो गाइस सड़क तो हमारी काफ़ी ज़्यादा खुश्क हो चुकी है, लेकिन इसके अंदर ये जो टायरों के निशान है ना, ये बहुत ख़तरनाक है। यहाँ से बंदा जो है बाइक से गिर जाता है इनकी वजह से।